Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bicara Hazrat Salman Al-Jibra. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un wa la illa tashurun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, labadittu an uqtala fi sabilillahi thumma uhya thumma uqtal thumma uhya thumma uqtal thumma uhya thumma uqtal. Kama qala alaihi salatu wassalam. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Qabile qadar hazirin ikrami aur stage par janwa afroz adala hazrat, aaj ke jalse ka unwan Shahadat-e-Husayn aur Islam-e-Muashra hai. Islam-e-Muashra ke taalluq se mere baad ke jo azim ushan muqarrab Hazrat Maulana Umar Farooq sahab hain, Islam-e-Muashra ke taalluq se aap hazrat ke samne qadr-e tafseel se ka bayan hoga. بڑے قلیل وقت میں اور مختصر وقت میں آپ حضرات کے سامنے چند باتیں عرض کر کے میں آپ حضرات کے درمیان سے رخصت ہوں گا. یہ محرم الحرام کا مہینہ ہے. محرم الحرام کے مہینے میں عموماً لوگوں کے ذہن و دماغ کے اندر صرف اور صرف شہادت حسین کی آتا ہے کہ اس بابرکت مہینے میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی ہے. اور پھر اس شہادت سے متعلق نامعلوم کیسے کیسے خرافات آج معاشرے کے اندر عروج پذیر ہیں اور معاشرہ نامعلوم بے بنیاد اور بے ثبوت باتوں کی طرف آج چلا جا رہا ہے اور سماج کے اندر معاشرے کے اندر بے بنیاد باتیں پھیل رہی ہیں اور عام ہو رہی ہیں. اللہ کا فضل ہے کہ یہاں پر علماء کرام کی محنت اور جد و جہد سے بدعات اور خرافات کا تلاقامہ ہوتا رہا اور مزید اسی طرح کی محنتیں اگر ہوتی رہیں تو امید ہے کہ بقیہ جو خرافات ہیں ان سب کا بھی خاتمہ ہو جائے گا. حقیقت یہ ہے کہ جس مقام پر کوئی محنت نہ کرے, جیسے کوئی کھیت ہے اگر اس میں کوئی کھیتی نہ کرے, اس پر محنت نہ ہو تو وہاں پر بیکار کے پودے کانٹے وغیرہ اگا کرتے ہیں, اور اگر اس کھیت میں کھیتی کی جائے اس پر اگر محنت کی جائے تو جو اگایا جائے وہی اگتا ہے. جس چیز کی محنت کی جائے وہاں سے وہی چیز باہر آتی ہے. تو معاشرے کے اندر اور سماج کے اندر اگر اسلامی کام ہو اور اسلامی پروگرام سے ہو تو معاشرے کی اصلاح ہو جائے گی اور معاشرے کے اندر جو بگاڑ ہے اس کا خاتمہ ہو جائے گا. پہلی بات میں عرض کروں گا کہ محرم الحرام کی فضیلت قرآن و حدیث کی روشنی میں کیا ہے. محرم الحرام اشہر حرم میں سے ہے. قرآن کریم کے اندر جن چار مہینوں کو محترم بنایا ہے ان چار مہینوں میں سے محرم ایک وہ مہینہ ہے جس کے اندر جنگ و جدال اور قتال وغیرہ حرام ہے. اسی طرح سے دوسرا مہینہ رجب کا ہے اور تیسرا ذوالقعدہ اور چوتھا ذوالحجہ. زمانہ جاہلیت کے اندر بھی ان چاروں مہینوں کو قابل احترام سمجھا جاتا تھا اور آج بھی ان مہینوں کو قابل احترام سمجھا جاتا ہے. محرم الحرام اسلامی کیلنڈر کا پہلا مہینہ ہے, مگر اس
مدینے کے اندر میں نے جیسا کہ بتایا کہ لوگوں کے ذہن میں صرف حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہی وسیع ہوئی ہے، حالانکہ صرف حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہی اس مہینے میں نہیں بلکہ بہت سارے عظیم واقعات بھی اس مہینے کے اندر پیش آئے ہیں، جیسے حضرت آدم علیہ السلام سے ایک چوٹ ہوئی تھی جنت کے اندر، وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ایک درخت کے قریب جانے سے منع فرمایا تھا کہ اے آدم، آپ اور آپ کی اہلیہ حضرت حوا دونوں جنت میں رہے سہیں اور جنت کی ہر چیز کو کھائے پیے مگر ایک درخت کے قریب مت جانا۔ شیطان نے بہکایا اور حضرت آدم علیہ السلام سے چوک ہو گئی اور اس درخت کے پاس گئے اور اس کا پھل کھا لیا۔ تو ایک غلطی کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو اور حضرت حوا کو آسمان سے بولا کہ اب زمین پر چلے جاؤ، جنت سے باہر نکال دیا گیا۔ جب زمین پر حضرت آدم علیہ السلام آئے تو ان جو ملال ہوا، غم ہوا، اس لیے کہ جنت کے اندر جو آرام اور جو راحت تھی وہ دنیا کے اندر میسر نہیں تھی۔ تو حضرت آدم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے سامنے رونے لگے، گڑگڑانے لگے اور دعائیں کرنے لگے، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ اے اللہ، ہم نے اپنے اوپر ظلم کر لیا ہے، ہم سے ایک بھول اور چوک ہو گئی ہے، ایک غلطی ہو گئی ہے، اگر آپ نے ہمارے اس گناہ کو معاف نہیں کیا، اگر آپ نے ہمارے اوپر رحم نہیں کیا تو پھر ہم خسارے میں رہ جائیں گے اور ہم ہلاک اور برباد ہو جائیں گے۔ پتہ پڑھیں گے انہ هو التواب الرحیم۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک زمانے کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ کو قبول کر لی اور حضرت آدم علیہ السلام کی اس لغزش کو معاف کر دیا۔ تو جس مہینے میں حضرت آدم علیہ السلام کی وہ غلطی معاف ہوئی اور جس مہینے میں اور جس تاریخ میں حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ قبول ہوئی وہ ماہ محرم اور عاشورہ کا دن یعنی 10 محرم الحرام ہے۔ اسی طرح سے روایت کے اندر آتا ہے حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی جودی پہاڑ پر آ کر پھیری، وہ بھی عاشورہ کا دن محرم الحرام کی 10ویں تاریخ۔ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ سے باہر نکلے، مچھلی کے پیٹ کے اندر دعا کرتے رہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اے اللہ تیری ذات پاک ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، میں قصوروار ہوں۔ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے نجات دی۔ جس تاریخ کو اور جس مہینے میں حضرت یونس علیہ السلام کو نجات ملی وہ مہینہ محرم کا اور وہ تاریخ 10ویں محرم عاشورہ کا دن، اور سب سے عظیم واقعہ جو شہادت حسین کے نام سے مشہور ہے، نواسۂ رسول حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بڑے ہی المناک انداز سے شہید کیا گیا، بڑا ہی افسوسناک واقعہ جو رونما ہوا وہ 10ویں محرم، محرم کی 10 تاریخ کو عاشورہ کے دن یہ واقعہ پیش آیا۔ روایت کے اندر یہ بھی آتا ہے کہ قیامت کا وقوع، قیامت قائم بھی ہوگی تو وہ محرم الحرام کے مہینے میں اور عاشورے کے دن میں۔ تو بہرحال یہ عظیم واقعہ جو پیش آئے اور آنے والے ہیں وہ محرم الحرام کے اندر ہیں، لیکن عوام کے اندر یہ ایک تاثر ہے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں شہادت حسین کی وجہ سے ماہ محرم کو یا عاشورہ کے دن کو اہمیت حاصل ہوئی نہیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال شہادت حسین سے پہلے ہوا ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی ہی کے اندر ماہ محرم کی فضیلت بیان کروا دی ہے۔ تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی وجہ سے ماہ محرم کو فضیلت حاصل نہیں ہے۔ بہت سارے لوگ شہادت حسین کی وجہ سے عاشورہ کے دن یا ماہ محرم کو ماتم کا مہینہ سمجھتے ہیں، یہ بھی غلط ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر کسی کی شہادت پر کسی مہینے میں ماتم کرنا جائز ہوتا، جیسا کہ 10ویں محرم کو، یہ شیعوں کا کام ہے، یہ طریقہ شیعوں کا ہے ماتم منانا 10ویں محرم کو عاشورہ کے دن، اگر ماتم منانا کسی شہید کی شہادت پر روان ہوتا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت اسی ماہ محرم کی پہلی تاریخ میں ہوئی، اس پہلی تاریخ کو بھی ماتم منانا تھا، اور اسی طرح حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ذی‌الحجہ میں ہوئی ہے۔ اگر ماتم کسی کی شہادت پر منانا جائز ہوتا تو ذی‌الحجہ کے مہینے میں ماتم منانا جائز ہوتا، اور اگر کسی کی شہادت پر ماتم منانا جائز ہوتا تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد محترم
نبی کے سب سے لاڑلے اور چہیتے داماد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کوفے کے جامع مسجد میں محرم رمضان المبارک کے مہینے میں شہید ہوئے۔ آپ کو شہادت نصیب ہوئی رمضان المبارک کے مہینے میں۔ حضرت حسین کے والد محترم کی شہادت پر ماتم کیوں نہیں؟ ماتم کسی شہید کی شہادت پر نہیں، بلکہ شہید تو زندہ ہوتا ہے۔ قرآن کی آیت بتاتی ہے وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، کہ جو کوئی اللہ کے راستے میں مارا جائے، جس کو اللہ کے راستے میں قتل کیا جائے، تم ایسے اللہ کے راستے میں مرنے والے کو مردہ مت کہو۔ وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، اللہ کے راستے میں مرنے والے کو مردہ مت کہو، بل احیا، بلکہ وہ تو زندہ ہوتا ہے۔ لیکن اللہ کے راستے میں مرنے والوں کی زندگی کیسی ہوتی ہے؟ وَلَا قِيلَ تَشْعُرُونَ، تم ایسے شہیدوں کی شہادت کی جو زندگی نصیب ہوتی ہے شہادت کے بعد، تم سمجھ نہیں سکو گے۔ اللہ تعالیٰ ان کو رزق دیتا ہے، ان کو کھلاتا ہے پلاتا ہے۔ شہیدوں کی زندگی سب سے الگ ہوتی ہے۔ دوسری بات، شہادت ایک نعمت عظمیٰ ہے۔ شہادت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک عظیم نعمت ہے۔ شہادت یہ کوئی نحوست نہیں ہے، شہادت یہ کوئی عذاب یا مصیبت نہیں ہے، بلکہ شہادت یہ اللہ کی طرف سے ایک نعمت ہے۔ اور ہمیں کیسے معلوم کہ شہادت نعمت ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس حدیث کو میں نے خطبے میں پیش کیا، لَوَدِدْتُ أَنْ أُقْتَلَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ ثُمَّ أُحْيَا، نبی فرماتے ہیں کہ میرا دل چاہتا ہے، میری تمنا ہے، میری خواہش ہے کہ میں اللہ کے راستے میں مارا جاؤں، مجھے اللہ کے راستے میں قتل کیا جائے۔ ایک زندگی ختم ہونے کے بعد خدا مجھے دوسری زندگی دے، تم احیا، پھر مجھے زندہ کیا جائے۔ پھر جب زندگی ملے، تم اقتل، پھر مجھے خدا کے راستے میں قتل کر دیا جائے۔ تم احیا، پھر مجھے زندگی ملے، تم اقتل، دوسری بار زندگی ملنے کے بعد پھر مجھے قتل کر دیا جائے، پھر مجھے خدا کے راستے میں شہید کر دیا جائے۔ تم احیا، پھر مجھے زندہ کیا جائے۔ تم اقتل، پھر آخری مرتبہ نبی فرماتے ہیں کہ میرا دل چاہتا ہے کہ آخری مرتبہ زندگی ملنے کے بعد پھر مجھے شہید کیا جائے۔ نبی کی یہ دلی تمنا، نبی کی یہ خواہش اس بات پر دلیل ہے، اور نبی کی یہ تمنا اس بات پر دار ہے کہ شہادت یہ اللہ کی نعمت ہے، خدا کی طرف سے یہ مصیبت نہیں ہے۔ حضرت حسین کو جو شہادت نصیب ہوئی، یہ ان پر مصیبت نہیں آئی، بلکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو ایک نعمت ملی۔ اس لیے شہادت حسین کے موقع پر ماتم منانے والے، اپنے عقیدے کی خیر مناؤ کہ جو لوگ شہیدوں کی شہادت پر ماتم مناتے ہیں، ان کے لیے کسی شاعر نے کہا ہے، ماتم تو وہ کریں جو منکر ہو حیات شہداء کے، ماتم تو وہ کریں جو منکر ہو حیات شہداء کے، ہم زندہ جاوید کا ماتم نہیں کرتے۔ جتنے لوگ شہید ہو چکے ہیں وہ تو زندہ ہیں، وہ تو زندہ ہیں، اور زندوں کی زندگی پر ماتم کس بات کی؟ دوسری بات، اس مہینے کے اندر کچھ غلط رسوم و رواج اس طرح سے ہے، کہتے ہیں کہ اس مہینے میں شادی کرنا مرغوز ہے، نحوست ہے، اس مہینے میں شادی کرنا جائز نہیں ہے۔ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو نبی کی سب سے پہلی بیوی، نبی کی عمر 25 سال اور حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر 40 سال، نبوت سے پہلے نبی کی شادی ہوئی، سب سے پہلی بیوی کی شادی، سب سے پہلی بیوی جو نبی کے نکاح میں آنے والی ہے، محرم الحرام کے مہینے میں روایت میں آتا ہے کہ وہ بھی عاشورہ کا دن تھا، اور نبی کی زندگی نبوت سے پہلے بھی اور نبوت کے بعد بھی معصوم رہی ہے۔ اگر محرم کے مہینے میں نکاح کرنا حرام ہوتا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے نکاح پر آ جاتی ہے، حرف آتا ہے نبی کے پہلے نکاح پر۔ اور اس کے بعد نبی کی دو بیٹیوں کا نکاح، حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ماہ محرم میں، اور نبی کی سب سے چہیتی بیٹی، سب سے لاڈلی بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ماہ محرم میں ہوا۔ کیا نبی کی بیویوں سے زیادہ، نبی کی بیٹیوں سے زیادہ آج کل کی عورتیں محترم ہو گئی؟ کیا نبی کو اس سلسلے میں علم نہیں تھا کہ ماہ محرم میں نکاح کرنا حرام ہے؟ کیا نبی کے پاس جو شریعت آئی تھی، ہمارے پاس اس نبی کی شریعت کے علاوہ کوئی اور شریعت ہے جس کے اندر ماہ محرم میں نکاح کرنا حرام ہو؟ اگر یہی عقیدہ ہمارا ہے تو یاد رکھنا
कि हमारा मजहब और हमारा तरीका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके से मेल नहीं खाता और जिसका तरीका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके से मेल नहीं खाता वो हज असर पर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आने के हकदार भी नहीं है। इसलिए अपने अकाइद को बदलो, माहे महर्रम को मनहूस मत समझो, बल्कि कुरान ने इसे माहे महर्रम माहे मुहतरम बनाया है। आते हैं शहादत हुसैन के उनवान पर बात करने के लिए। हजरत उम्मुल फजल रजी अल्लाह तआला अन्हा नबी की चाची ने एक दिन आए नबी की खिदमत में और आकर अर्ज करने लगी, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, मैंने ख्वाब में देखा है और आज मुझे एक बड़ा अलमनाक और बड़ा डरावना और भयानक ख्वाब नजर आया। नबी फरमाते हैं कि बताओ कि वो कैसा ख्वाब है आपका। उम्मुल फजल रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि या रसूल अल्लाह, मैंने ख्वाब में ये देखा कि फातिमतु ज़हरा के जिस्म के गोश्त के टुकड़े को मैंने आपकी गोद में रख दिया है। नबी फरमाते हैं राय की खैरा, ऐ मेरी चाची, आपने सच्चा और अच्छा ख्वाब देखा है और इस ख्वाब की ताबीर ये है कि मेरी बेटी हजरत फातिमतु ज़हरा के घर बेटा पैदा होगा। एक दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी के अंदर जलवा अफरोज है। खबर देने वालों ने आकर खबर दी कि या रसूल अल्लाह, आपकी बेटी हजरत फातिमतु ज़हरा के घर बेटा पैदा हुआ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आते हैं और आकर अपने नवासे को गोद में लेते हैं, गोद में लेकर अपने नवासे को घुटने देते हैं और अपने नवासे को चूमते हैं, चाटते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा अनवर फर्द और फर्द मसरत से झूम उठा। नबी के चेहरे पर खुशी के आसार तारी थे, नबी के चेहरे पर मुस्कुराहट सजी हुई थी। फिर इसके बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु के एक कान पर अजान कही, दूसरे कान पर इकामत कही। वो एक अजान थी और वो एक इकामत थी। जिस अजान और जिस इकामत ने हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु को मैदान कारसार पर भी नमाज कज़ा होने से रोक दिया। इस अजान ने और इस इकामत ने हजरत हुसैन को पूरी जिंदगी नमाज के फौत होने से और नमाज के कज़ा करने से रोक दिया। तलवारें चल रही थी और ऐसे वक्त में हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अल्लाह तआला के सामने अपने सर को टेका, सजदा किया और खुदा का जो हक अपने ऊपर था नमाज, वो नमाज पढ़कर दुश्मनों को बताया कि हम दुश्मनों से डरते नहीं, हम खुदा से डरते हैं। खुदा का जो हक हमारे ऊपर होता है, हम दुश्मनों के सामने भी उसकी अदायगी से डरे नहीं करते। मुसलमानों, जो लोग सही सालिम होकर के और सेहतमंद होकर के नमाज को छोड़ते हैं, उनके सामने क्या मजबूरी है? क्या हजरत हुसैन के सामने मैदान कारजार के अंदर जो तलवारें चल रही थी, क्या उससे ज्यादा मजबूरी किसी के सामने होती है जो नमाज छोड़ते हैं? यही वो आजाद और इकामत ही, याद रखना, मैं इस पर भी पढ़ लूंगा पीछे। नबी ने अपने नवासे को गोद में लिया और चाची से फरमाया, उम्मुल फजल रजी अल्लाह तआला अन्हा से फरमाया, मेरी चाची, ये है वो आपके ख्वाब की ताबीर जिसको आपने देखा था। फिर इसके बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं। नबी की आंखों से आंसू जारी हो गए। उम्मुल फजल रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, मैंने नबी से पूछा, या रसूल अल्लाह, बात क्या है कि आप पहले मुस्कुराए, आपके चेहरे पर पहले खुशी के आकार थे, मगर अब आप रोने लगे, अब आप गंभीर हो गए और आपकी आंखों से आंसू जारी हो गए। नबी फरमाते हैं कि जब मैंने अपने नवासे को देखा, मुझे खुशी हुई और मैं खुशी से झूम उठा, मगर साथ के साथ मैदान कारजार का मंजर मेरे सामने दिखाया गया कि मेरे नवासे के ऊपर दुश्मनों का हमला हो रहा है, मेरे नवासे को शहीद किया जा रहा है। नबी की जिंदगी में नवासे की शहादत की बशारत नबी को बतला दी गई और सुना दी गई कि वो आपके नवासे हैं जो मैदान-ए-कारज़ार के अंदर नाना जान के दीन की तहफ्फुज़ के लिए अपनी गर्दन कटाएंगे, मगर नाना जान के दीन को शर्मिंदा करने के लिए किसी बातिल के सामने समझौता नहीं करेंगे। उम्मुल फज़ल रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से नबी ने फरमाया कि मेरे रोने की और गमगीन होने की ये वजह है। वक्त आया, हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जवान हो गए। हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की फजीलत भी बताता हुआ चलो, नबी ने अपने नवासे हजरत हसन और हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में फरमाया कि ये दोनों जन्नत के फूल हैं, ये दोनों जन्नत के फूल हैं।
और दोस्तों इस पर मैं बढ़कर बोलूंगा, जो हसन और हुसैन के दुश्मन है वो दुश्मन है रसूल है। ये दोनों जन्नत के फूल हैं और जो इन दोनों के दुश्मन हैं वो दुश्मन है रसूल है। हजरत हसन और हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हुमा का मकान इतना ऊंचा है, नबी फरमाते हैं अल हसन व अल हुसैन सय्यदा शबाब अहली जन्नत। हजरत हसन और हजरत हुसैन ये दोनों जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं, इतना बड़ा मकाम इनको हासिल है। बचपन में हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु नाना जान की गरीब पहुंचते हैं, मस्जिद के अंदर नबी नमाज पढ़ रहे होते हैं, हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु आपके कांधे पर सवार हो जाते हैं। नबी को महसूस हुआ कि मेरे चहेते और लाडले नवासे मेरे कांधे के ऊपर है। नबी ने खुदा के सामने जो सजदा किया गया उसे लंबा कर दिया, नबी की इबादत लंबी हो जाती है, नबी का सजदा लंबा हो जाता है हजरत हुसैन की वजह से। फिर एक मौका है, नबी मस्जिद नबवी के मिंबर पर तशरीफ फरमा है, खुतबा दे रहे हैं, हजरत हसन और हजरत हुसैन को देखा कि रो रहे हैं, नबी ने खुतबे को रोक दिया, नबी ने खुतबे को रोक दिया। उलमाए किराम भी हैं और मुफ्तियाने किराम भी होंगे मस्जिद के अंदर बताएंगे, आज अगर खुतबा दिया जा रहा हो मस्जिद के अंदर, अगर कोई आदमी अपने मकाम से कंकर ऐसा करके हटाए तो गुनाह है, ऐसा दाढ़ी खुजाए तो गुनाह है, किसी को खामोश रहना कहे तो गुनाह है, अगर बात करे तो गुनाह है, सलाम करे तो गुनाह है, सलाम का जवाब दे तो गुनाह है, मगर नबी खुतबे के लिए मस्जिद नबवी के मेंबर पर ठहरे हुए हैं। हजरत हसनैन को देखा के दोनों रो रहे हैं, नबी मेंबर से उतर जाते हैं और अपने नवासों को गोद में ले लेते हैं। हजरत हसनैन का कितना ऊंचा और कितना बड़ा मकाम है। फिर हजरत हसन और हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु के फतवा के बारे में, एक मरतबा हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने देखा कि हजरत हुसैन नबी की गोद में है, तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, नेअमल बर्क, सवारी बेहतरीन है, सवारी बेहतरीन है। नबी ने बरजस्ता फरमाया, व नेअमल राकिब, सवार भी बेहतरीन है, यानी जो सवार है गोद पर जो है वो भी बेहतरीन है। हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु जवानी के आलम में है, अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु का दौर खत्म होता है, हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु के बाद यजीद का नंबर आता है, जो हजरत अमीर मुआविया जो बात में वही है और नबी के साले भी हैं, हजरत अमीर मुआविया का दौर जब खत्म होता है, हजरत अमीर मुआविया ने अपने बाद अपने बेटे को यजीद को खिलाफत पर बैठाने का सोच रखा था, ठान लिया था, लेकिन हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने ऐसे नाखलत और ना अंजार इंसान को मनसबे खिलाफत पर बैठना गवारा नहीं किया कि ये मनसबे खिलाफत पर आए, यानी कि मुसलमानों का खलीफा बने, मुसलमानों के ऊपर हुकूमत करे। मेरे भाइयों, हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने आलम बगावत बुलंद किया, हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने आलम बगावत बुलंद किया। यजीद ने हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु को अपना बनाने की हर मुमकिन कोशिश, पहले बहलाया फुसलाया राजी करने और तैयार करने की हर मुमकिन कोशिश की, अखीर में धमकियां भी दी, मगर हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु कभी तैयार नहीं हुए। हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु की जिंदगी में हजरत हुसैन ने बगावत क्यों नहीं की? उस वक्त भी आलम बगावत बुलंद करना था, मगर उस वक्त आलम बगावत क्यों नहीं बुलंद किया? इसलिए कि मनसब पर जो शख्स फाइज ने वो काबिल ने लायक ने मुनासिब ने, मगर अब हजरत अमीर मुआविया के बाद जो शख्स उस मनसब पर आना चाहता है वो नालायक है, ना हंजार है, वो एक अय्याश है, और नबी के नवासे को ये बात कभी गवारा नहीं हुई कि उस मनसब पर यजीद आकर बैठ जाए, इसलिए आपने इसे मौके पर आलम बगावत बुलंद किया। अब हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास कूफियों ने खुतूत लिखना शुरू किया और हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु से गुजारिश की, दरख्वास्त की कि अब हम आपके वालिद मुहतरम के बाद हम चाहते हैं कि इस मकाम पर आप आए और हम आपके हाथ पर बैत होंगे और आप हमारे खलीफा बनेंगे, आप हमारे हुक्मरान बनेंगे और आप हमारे सरबराह बनेंगे। हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु को लोगों ने मशवरा दिया कि हुसैन कूफा के लोगों पर भरोसा बिल्कुल भी मत करो, इसलिए कि कूफियों ने आपके वालिद मोहतरम को शहीद किया है, कूफा के लोग धोखाबाज हैं, वो लोग मक्कार हैं, अय्यार हैं, इसलिए वहां के लोगों पर भरोसा बिल्कुल भी न किया जाए।
साथ ही साथ मामले की तहकीक के लिए और हालात का जायजा लेने के लिए हजरत मुस्लिम बिन अकील रजी अल्लाह तआला अन्हु को भेजा गया कि जाकर कूफे के हालात का जायजा लो। जब हजरत मुस्लिम बिन अकील रजी अल्लाह तआला अन्हु कूफा पहुंचे, वहां के लोगों ने बढ़ चढ़कर उनका इस्तकबाल किया और उनकी शायान शान उनकी खिदमत की और बढ़ चढ़कर उनके इस्तकबाल में हिस्सा लिया। जब हजरत मुस्लिम बिन अकील रजी अल्लाह तआला अन्हु ने देखा एक तरफ हजारों की तादाद में हजरत हुसैन के पास इन लोगों ने खुतूत भेजे और यहाँ आने के बाद हजारों की तादाद में मेरे इस्तकबाल में है और हजरत हुसैन के इंतजार में है कि कब वो आए कि ये लोग उनके हाथ पर बैत हो जाएं। हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु को हजरत मुस्लिम बिन अकील ने खत लिखा और ये रिपोर्ट उनके पास भिजवाई कि यहाँ के हालात बिल्कुल साजगार हैं और अच्छे हैं, आप आ जाए, कोई खतरा लाइक नहीं है। इधर हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने खत पा करके रखते सफर बांध लिया। हजरत इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, अगर हजरत हुसैन के बारे में मुझे ये मालूम होता और ये यकीन होता कि मेरे रोकने से मान जाते तो मैं हजरत हुसैन के सर के बालों को पकड़ कर रोक लेता कि तुम कूफा हरगिज मत जाओ, मगर मालूम था कि हजरत हुसैन ने जो ठान लिया वो करके रहेंगे, रुकने वाले नहीं है। हजरत इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु खामोश हो गए। आखिरी मरतबा नाना जान के रोज़े अक़दस पर हाजिरी देते हैं कि नामालूम हम जिस रन में जा रहे हैं दोबारा वहां से आने के बाद हाजिरी का मौका मिलता या नहीं। नाना जान की कब्र मुबारक पर आखिरी सलाम कहने के लिए जा रहे हैं। हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु ये सोचकर कि नामालूम अभी इसके बाद वहां जाने का फिर मौका मिलता या नहीं। फिर इसके बाद हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने वहां से मक्के का सफर करने का इरादा कर लिया। 27 रजब को यह सफर शुरू हुआ। 27 रजब को नबी मेराज के सफर के लिए गए थे, मेराज में गए थे नवासा। 27 रजब को अपनी शहादत का सफर करने के लिए तैयार हैं। उधर मुस्लिम बिन अकील रजी अल्लाह तआला अन्हु के हालात का भी जरा जायजा लीजिए। जैसे कि इब्ने ज़ियाद को मालूम हुआ कि हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु के कासिद मुस्लिम बिन अकील कूफा आए हुए हैं। इब्ने ज़ियाद हिजाजी लिबास में अपने चेहरे पर निकाब डाल करके मक्के के रास्ते से कूफा पहुंचा मगरिब और ईशा की नमाज के दरमियान और कूफे के अंदर ये ऐलान करवा दिया, एक झूठी खबर फैला दी कि कूफे के अंदर हजरत हुसैन तशरीफ ले आए। लोगों का हुजूम जमा हो गया, लोगों की भीड़ जमा हो गई। जब सारे के सारे लोग जमा हो गए तो इब्ने ज़ियाद ने अपने चेहरे से निकाब उठा लिया। जैसे ही अपना निकाब इब्ने ज़ियाद ने हटाया कूफा के लोग हक्का बक्का रह गए, परेशान हो गए, सब हैरान हो गए। इसलिए कि इब्ने ज़ियाद एक जालिम और जाबिर हुक्मरान था। वहां से सारे के सारे लोग फरार हो गए। जो लोग हजरत मुस्लिम बिन अकील रजी अल्लाह तआला अन्हु के लिए जान देने के वास्ते कुर्बान थे वो सारे के सारे लोग भाग गए। मुस्लिम बिन अकील रजी अल्लाह तआला अन्हु तले तनहा रह गए। इब्ने ज़ियाद ने फरमान जारी किया कि मुस्लिम बिन अकील को गिरफ्तार किया जाए। हजरत मुस्लिम बिन अकील रजी अल्लाह तआला अन्हु की तलाशी शुरू हुई। हजरत खाली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत मुस्लिम बिन अकील को अपने घर पनाह दी। हजरत खाली रजी अल्लाह तआला अन्हु को गिरफ्तार करके बुलाया गया, दरबार में हाजिर किया गया इब्ने ज़ियाद के और कहा कि ए हानी, तुम अपने घर में हमारे जिस दुश्मन को पनाह दिए हुए हो उस दुश्मन को हमारे सामने हाजिर करो। तो हजरत खाली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, हम गुलिस्ताने नबुव्वत के उस फूल को तुम्हारे हाथ में कभी नहीं दे सकते। तो इब्ने ज़ियाद ने कहा, तुम्हारी जान बख्शी इसी सूरत में हो सकती है कि तुम मुस्लिम बिन अकील को हमारे हवाले करो। हजरत हानी रजी अल्लाह तआला ने फरमाया, इब्ने ज़ियाद की धमकी किसी और को देना, मुस्लिम बिन अकील ये खानदान नबुव्वत के फूल हैं और उनके पीछे एक नहीं हजारों जाने कुर्बान हो सकती हैं, मगर हम उनको तुम्हारे हवाले नहीं कर सकते। बस देखते ही देखते ही इब्ने ज़ियाद ने इशारा किया और जल्लाद ने हजरत खानी रजी अल्लाह तआला अन्हु के सर को कलम कर दिया। जब हजरत मुस्लिम बिन अकील को मालूम हुआ कि उनके मेज़बान को शहीद कर दिया गया तो हजरत मुस्लिम बिन अकील अपनी नियाम से तलवार निकाल कर बाहर आ गए। इनके साथ में
हजरत खानी रजी अल्लाह तआला अन्हु के खानदान वाले इनके रिश्तेदार शरीफ हो गए। जैसे ही इब्ने ज़ियाद को मालूम हुआ कि शमशीर बिन याम लेकर मुस्लिम बिन अकील अपने हमराइयों के साथ और अपने हवारियों के साथ आ रहे हैं, एक छोटा सा लश्कर इब्ने ज़ियाद ने भेजा कि जाओ मुस्लिम बिन अकील के साथ जितने लोग हैं उनका मुकाबला करो। जैसे ही कूफियों ने इब्ने ज़ियाद के लश्कर को देखा, इनके अंदर दम नहीं था और इतनी कैपेसिटी नहीं थी कि मुस्लिम बिन अकील की हिमायत कर दे और इनके साथ रह करके बाकी के साथ नजर से नजर मिलाकर मुकाबला कर दे। ये सारे के सारे कूफी लोग भाग गए, मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस मैदान में भी अकेले हो गए, लड़ते रहे। आखिरकार थक हार कर रात हो गई, एक दरवाजे के पास जाकर बैठ गए मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह तआला। दरवाजा खुला, एक बूढ़ी औरत बाहर निकलती है, देखती है कि चौदहवीं रात के चांद की तरह खूबसूरत नौजवान दरवाजे पर बैठा हुआ निहाल पड़ा है। उस बूढ़ी औरत ने पूछा, तुम कौन हो? तो हजरत मुस्लिम बिन अकील ने फरमाया, मैं गरीबुल वतन हूं, मैं एक मुसाफिर हूं और जमाना मेरा दुश्मन है और यहाँ के लोग मेरे खून के प्यासे हैं। अम्मा मैं खुद प्यासा हूँ, मुझे दो घूंट पानी पिला दो। यहाँ के लोग मेरे खून की प्यासे हैं, आप मुझे पना दे दो। बूढ़ी औरत को तरस आता है, रहम आता है, औरत कहती है, बेटा मेरे घर के अंदर आ जाओ। जब हजरत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उस बूढ़ी औरत के घर के अंदर जाते हैं, इत्तेफाक ऐसा है कि उस बूढ़ी औरत का बेटा इब्ने यज़ीद का दरबारी था। मालूम हुआ कि मुस्लिम बिन अकील उनके ही घर में पनाह लेने आए हैं। मुखबिरी कर दी, बता दिया इब्ने ज़ियाद को कि हमारा और तुम्हारा दुश्मन हमारे घर में छुपा हुआ है। इब्ने ज़ियाद ने लश्कर भेजा और उस बूढ़ी औरत के घर का घेराव किया गया और उस बूढ़ी औरत को शहीद कर दिया गया। हजरत मुस्लिम बिन अकील ने यूं ही गिरफ्तारी नहीं ली बल्कि दुश्मनों के साथ लड़ाई की और आखिर में वो पकड़े गए। गिरफ्तार करके उनको इब्ने ज़ियाद के सामने लाया गया। मुस्लिम बिन अकील ने इब्ने ज़ियाद के सामने नजर से नजर मिलाई, बाकी के सामने सर झुकाया नहीं, सर कटा दिया। हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मामले में मुसालहत की बात नहीं की और कहा कि हम बातिल हुकूमत के सामने अपनी गर्दनें कटाएंगे मगर झुकेंगे नहीं। इधर मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को शहीद कर दिया गया। रास्ते में हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का काफिला आ रहा है कूफे की तरफ, इसलिए कि उनको खबर पहुंची थी कि कूफे के हालात साजगार हैं। रास्ते में अरब का एक मशहूर शायर जिसका नाम फरस्तक है, मुलाकात होती है। फरस्तक से हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा, बताओ कि कूफा का हाल क्या है? तो वो फरस्तक शायर कहता है कि नवासे रसूल, कूफा के लोगों के दिल तो आपके साथ हैं, कूफा के लोगों के दिल तो आपके साथ हैं, मगर वहां के लोगों की तलवार यज़ीद के साथ है। हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आगे का आज़्म किया, आगे देखा जाएगा क्या होता है। जब आगे बढ़े कुछ फासले पर मालूम हुआ कि हजरत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को शहीद कर दिया गया। यही वो मकाम है जहां पर हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बड़ी संजीदगी के साथ मामले पर गौर किया और वापस होने का फैसला किया, मगर मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के खानदान वालों ने यह कहकर रोक लिया कि अब तो मुस्लिम बिन अकील के खून का इंतकाम और बदला लेना है या ये कि हम सबको वहां जाकर खत्म हो जाना चाहिए। हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब देखा हजरत मुस्लिम बिन अकील के खानदान वालों के जोश वलवले को और उनके जज्बे शहादत को देखा तो हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपना इरादा चेंज कर लिया, बदल लिया, आगे बढ़े। एक मकाम पर पहुंचकर मालूम किया ये कौन सी जगह है, पता चला ये कर्बला का मैदान है। हजरत हुसैन ने फरमाया, कर्बला आजमाइश और इब्तिला की ये जगह है, वहां पर आपने खेमा डाल दिया। हजरत हुसैन के साथ 72 साथी हैं, पूरे 72 अफराद पर मुश्तमिल एक काफिला कर्बला के मैदान में खेमा सर होता है, दुश्मनों का सामना होता है। दुश्मनों ने हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को घेर लिया। हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने
दुश्मनों के सामने तीन बातें पेश की, कहा कि मुझे बराह रास्त यजीद से बात करने का मौका दिया जाए। दुश्मनों ने कहा हम इस बात को कबूल नहीं करेंगे कि यजीद से आपको बराह रास्त बात करने का मौका मिले। हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने दूसरी बात पेश की, मुझे अपने वतन को वापस जाने का मौका दिया जाए। दुश्मनों ने कहा अब हम वापस भी होने नहीं देंगे। हजरत हुसैन ने तीसरी बात पेश की, मुझे आजाद छोड़ दिया जाए, न मुझसे तुम्हें कोई नुकसान होगा न कोई फायदा होगा, मैं अपने मामले का खुद मुख्तार होगा, मुझे मेरा दिल जो चाहेगा मैं वो करूंगा। मगर दुश्मनों ने कहा कि ये तीसरा मौका भी आपको नहीं दिया जाएगा। दुश्मनों ने दो बातें सामने रख दी, या तो यजीद के हाथ पर आप बैत कर लें या ये कि हमारे साथ जंग के लिए तैयार हो जाए। मेरे भाइयों मामला कुर्सी का नहीं था, बात सल्तनत की नहीं थी, बात हुकूमत की नहीं थी, बात वहां पर इलेक्शन और वोट की नहीं थी, या हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु को इख्तदार की जरूरत थी या सल्तनत और हुकूमत की जरूरत थी। बात ये थी कि जिस मनसब पर यजीद फाइज होना चाहता है उस मनसब का यजीद अहल नहीं, वो नालायक है, वो एक अय्याश है, और यजीद वो नाहंजार इंसान है जिसने मस्जिद नबवी के अंदर घोड़े बांधे, मस्जिद नबवी की हुर्मत को पामाल किया। ये वो यजीद है जो आज सल्तनत को अपने हाथ में लेना चाहता है, इसलिए सल्तनत की बागडोर कभी यजीद के हाथ में जाने ना पाए। इसलिए हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु कभी समझौता के लिए तैयार नहीं हुए, बल्कि दुश्मनों के सामने बांगे दुहले ऐलान करके कह दिया कि यजीद के लश्करों हम आले नबी के खानदान वाले, हम आले नबी अपनी गर्दन को कटाकर दुश्मनों से मुकाबला करेंगे, हम लड़ेंगे मगर कभी यजीद के हाथ पर बैत नहीं होंगे। लड़ाई दो तरफ से शुरू होती है, सात मुहर्रमुल हराम को हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु के खानदान वालों पर पानी पर पाबंदी आयद हो जाती है, फिर दरियाए फरात पर पहरेदारी लगा दी जाती है कि हुसैन के घर वालों को पानी न मिल सके, हुसैन के काफले वाले को पानी न मिल सके, पानी की वजह से तरस जाएंगे, ये लोग मजबूर होकर यजीद के हाथ पर बैत कर लेंगे। हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने तीन दिनों तक पानी से अपने आप को दूर रखा, पानी से अपने आप को बचा कर रखा, पानी पर पहरेदारी है। कितने मजबूर और लाचार हो गए नबी के नवासे, नबी के नवासे दीन के हिफाजत और दीन के तहफ्फुज़ के लिए कितने मजबूर हो चुके। मेरे भाइयों लड़ाई चलती रही, एक एक करके कटते रहे, शहीद होते रहे। हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु एक एक की लाश को उठाते, खेमे के करीब लाकर जमा करते। हजरत अली अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु 18 साल के एक मासूम से बच्चे की बहादुरी और शुजाअत और उनकी हिम्मत को देखिए, उनकी जसारत को देखिए। रगों के अंदर बीवी फातिमा का खून है और हाथ में हजरत अली की तलवार है। मैदान कारजार के अंदर इस तरह निकल पड़े, ऐसा लग रहा था जैसे तारीकियों के अंदर एक चमकता हुआ आफ्ताब निकल पड़ा। हजरत अली अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु हाथ में तलवार लिए हुए बातिल से मुकाबले के लिए सामने आ गए। लड़ाई करते हुए एक दुश्मन ने हजरत अली अकबर की गर्दन पर तलवार मारी और उस तलवार की जद में हजरत अली अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु की गर्दन जिस्म से अलग हो गई, सर जिस्म से अलग हो गया। जैसे ही यह मंजर देखा हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह तआला अन्हा खेमे से बाहर आ जाती हैं, बेकाबू होकर के, बेकरार होकर के, अनकंट्रोल होकर के बाहर आती हैं। हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु बेकाबू नहीं हुए, अपने साथियों की लाश को जमा करते रहे, बेकाबू नहीं हुए। नबी की शरीयत की नबी की शरीयत की हिफाजत और तहफ्फुज और अल्लाह और अल्लाह के रसूल के फरमान को कितना महफूज रखते हैं। हजरत ज़ैनब को पकड़ कर खेमे के अंदर डाला, औरत हो कभी खेमे से बाहर आने की इजाजत नहीं है, चाहे मैदान कारजार हो, खुशी का मौका हो, गम का मौका हो, औरतों को कभी मर्दों के सामने आने की इजाजत नहीं है। हजरत ज़ैनब को खेमे के अंदर किया गया। थोड़ी देर के बाद हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने 6 महीने के लाडले, 6 महीने के बेटे हजरत अली असगर को गोद में लिया और दुश्मनों के सामने ऐसा पेश करके कहा कि ऐ लोगों दुश्मनी मुझसे हो सकती है, लड़ाई तुम्हारी मुझसे हो सकती है, कसूर मेरा हो सकता है, मगर इस मासूम बच्चे का क्या कसूर है, इस मासूम बच्चे की क्या गलती है, यह बच्चा प्यास की वजह से बिलबिला रहा है, कम से कम इसे तो पानी पीने का मौका दे दो ना। मगर जालिमों की आंखों में खून उतर चुका था और उन सब के सीने पर दिल नहीं बल्कि पत्थर था, उनका दिल
पिघला रही हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु के इस दरख्वास्त पर और इस गुजारिश पर इस फरियाद पर दुश्मनों ने जो सिला दिया वह ये कि एक जोरदार तीर मारा हजरत अली असगर के हल्कों में और हल्कों में जाकर वो तीर पैवस्त हो गया। हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने लफ्ते जिगर के हल्कों से तीर को खींचा, खून का फुवारा जारी हो जाता है। हजरत हुसैन के 6 माह के लाड़ले इस दुनिया से रुखसत हो जाते हैं। हजरत हुसैन अपने हाथों को इस तरह फैला करके अपने लफ्ते जिगर के खून से भर लेते हैं और आसमान की तरफ लहराते हुए अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर ये फरियाद करते हैं, या बारे इलाह, या बारे इलाह, आज तेरे नबी के खानदान वालों के खून के साथ होली खेला जा रहा है, आज तेरे नबी के खानदान के अपराध को काटा जा रहा है, आज तेरे नबी के दीन के तहफ्फुज के लिए नबी के आल को, नबी की औलाद को काटा जा रहा है। ये कैसी बेइंसाफी है। हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कुरान को हाथ में लिया, दुश्मनों के सामने ललकार कर दुश्मनों से कहा कि ऐ लोगों, क्या मेरे नाना जान ने ये नहीं फरमाया अल हसन व अल हुसैन सय्यदा शबाब अहले जन्नत, कि मैं और मेरे भाई जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं। क्या मेरे नाना जान ने मेरे बारे में तुम लोगों को नहीं बताया कि हम दोनों भाई जन्नत के फूल हैं? क्या मेरे कत्ल कर लेने के बाद बता दो इस धरती के ऊपर, इस सरजमीन के ऊपर नबी का कोई बेटा मौजूद होगा, नबी का कोई नवासा कहलाने वाला होगा? ऐ लोगों, बताओ कि मेरी दिली लड़ाई किस बात की है? दीन के बका और दीन के तहफ्फुज के लिए हमारी लड़ाई हो रही है, मैं कोई गलती पर नहीं हूँ, मुझे छोड़ दिया जाए। दुश्मनों ने हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की एक भी न सुनी। मेरे भाइयों, अगर चाहते हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु अपनी जान बचा सकते थे, दुश्मनों के सामने हथियार देख सकते थे, मगर मालूम था हजरत हुसैन को कि आज अगर अपनी जान को बचाने के लिए मैं दुश्मनों के सामने हथियार देख दूं, कयामत तक आने वाले लोग दुश्मनों से टकराने से डरेंगे और बातिल से नजर मिलाने की हिम्मत नहीं होगी, बल्कि कयामत तक आने वाले जितने लोग होंगे वो बातिल के साथ समझौता कर लेंगे। इसलिए हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी जान बचाने की फिक्र नहीं की, बल्कि नाना जान के दीन की दीन के हिफाजत और दीन के तहफ्फुज की फिक्र की। और हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने सीने पर वार लिया। हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु के सीने पर तीर का वार हुआ, आपके ऊपर नेजे का वार हुआ, आपके ऊपर तलवार का वार हुआ। दुश्मनों ने हजरत हुसैन को भी शहीद किया। नमाज का वक्त आता है, मैदान कारजार के अंदर दुश्मनों से हजरत हुसैन कहते हैं कि थोड़ी देर के लिए लड़ाई बंद करो, थोड़ी देर के लिए लड़ाई बंद करो, नमाज का वक्त हुआ, मुझे नमाज अदा करने का मौका दो। मेरे भाइयों, जिस कान पर अल्लाह के नबी ने अजान कही थी, जिस कान पर अल्लाह के नबी ने इकामत कही थी, आज उस कान वाले को नमाज की फिक्र है। आज हम मुसलमानों की तादाद कोई कम नहीं, खुशहाली में कम नहीं, राहत में कम नहीं, मगर मेरे भाइयों, आज अगर हम सबसे पीछे हैं तो आज नमाज से पीछे हैं। मेरे भाइयों, जो या अली और या हुसैन के नारे लगाते हैं और जो लोग मातम करने वाले होते हैं और जो अपने आप को हुसैनी कहलाते हैं और जो लोग नबी के आशिक और नबी के दीन के तहफ्फुज और बका के जिम्मेदार हैं, कम से कम 10वें मुहर्रम को, कम से कम हजरत हुसैन की शहादत के दिन में तो नमाज पढ़ लिए होते। हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत पर जलसे और प्रोग्राम से करना, हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत को बयान करना और सुन लेना यह मकसद नहीं, बल्कि हजरत हुसैन ने अपनी गर्दन को कटाकर अपनी जान की कुर्बानी पेश करके अपने खून को बहाकर दुनिया के लोगों को एक मैसेज दिया और एक पैगाम दिया कि ए दुनिया के लोगों, अगर नाना जान के दीन को कोई खतरा हो तो तुम भी अपनी गर्दन कटा देना, अपने खानदान वालों को कटा देना और अपने खून को बहा देना, मगर नाना जान के दीन पर कोई आंच आने मत देना, नाना जान के दीन पर कोई हर्फ और नुक्ता आने मत देना। मेरे भाइयों, आज हम कितने मुसलमान ऐसे हैं जो मुसलमान होकर नबी के दीन के लिए एक धब्बा है, शरीयत के लिए एक धब्बा है, मुसलमान होकर जो लोग शरीयत से
से दूर हैं और जो लोग शरीयत का मजाक उड़ाते हैं मेरे भाइयों हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत से इबरत हासिल करें कि हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी शहादत के जरिए पूरी दुनिया के लोगों को क्या मैसेज दिया। हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की गर्दन को काट दिया गया, जिस्म से सर को अलग कर दिया गया और एक तश्त पर हजरत हुसैन के सर को रखकर इब्ने ज़ियाद के पास पेश किया गया। इब्ने ज़ियाद जिस मकाम पर बैठा था, जिस मकाम पर इब्ने ज़ियाद बैठा था वहीं पर हजरत ज़ैद बिन अरकम रजी अल्लाह तआला अन्हु ने तशरीफ फरमा है। जैसे ही इब्ने ज़ियाद के पास वो सर पेश किया गया, इधर सर तश्त पे रखकर दरबार में पेश किया गया और इधर जिस्म के ऊपर घोड़ों को दौड़ाया गया, सिर्फ जिस्म को यानी कि गर्दन को काट कर जिस्म को इतनी इज्जत के साथ छोड़ा नहीं गया बल्कि जिस्म के ऊपर घोड़ों को दौड़ाया गया, आपके जिस्म की बेहुर्मती की गई। फिर इसके बाद जब आपके सर को एक तश्त पर रखकर पेश किया गया, इब्ने ज़ियाद ने एक छड़ी लेकर के हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु के लबों को मारा। हजरत ज़ैद बिन अरकम रजी अल्लाह तआला अन्हु जो एक जलीलुल कद्र सहाबी हैं फरमाते हैं कि ऐ इब्ने ज़ियाद, जिन होठों को तू अपनी छड़ी से मार रहा है मैंने उन होठों को सरकारे दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बोसा लेते हुए और चूमते हुए देखा है। कितना बदबخت है वो शख्स जिन होठों को नबी ने चूमा है, नबी ने बोसा दिया है और नबी ने जिन होठों को चूमा है उन होठों के ऊपर आज छड़ी मार रहा है। मेरे